ऐसे बन के काहे घूम रहे हो? अरे ऐसे पता नहीं चलता ना चोर को। क्या नहीं पता चलता? चोर आता है तो समझ नहीं पाएगा ना कि हम तुम भी भी क्या? उसके जैसे बन के उसको पकड़ लेते हैं। तरीका तो अच्छा है वैसे चोर पकड़ने का, है भी यहाँ पे बहुत चोर। अरे इधर बहुत घूमते हैं, घर के अंदर घुस जाते हैं चुपचाप। लेकिन यार हमें थोड़ा सा ना शक हो रहा है कि हाँ। क्या हुआ। देखो हमें आवाज आ रही बाहर एक से। मिनट जरा ये डंडा देखो, इस पे ना दांत के निशान है। तुम्हारे नहीं दांत नहीं, के हैं आवाज क्या? सुनने देखो तो जरा, रुको। देखो तो मैच कराओ जरा इसमें। अरे यार खोलो मुंह। डिस्टर्ब अरे ना तुम करो। देखो तो डंडा देखो यार देखो पहले कैसे इधर एक कू बार करके बुला रहा है। देखो इसको, दांत के निशान अरे कैसे हैं। हाँ, दांत के निशान तो है, लग रहा तुम अपने चोर के दांत बड़े से बड़े नापो दांत। जरा। आ गया, देखा? कहाँ है? आ गया। कहाँ है? कहाँ यही पे? है। किधर गया? किधर? उधर गया दौड़ के, देखो। पकड़ पकड़ इसको, पकड़ जल्दी चल। अरे बाप रे, बच गए, नहीं तो आज फंस जाते।